दुनिया का सबसे बड़ा अमेज़न जंगल। दुनिया का सबसे बड़ा अमेज़न जंगल अमेज़न बारिश का जंगल है, जिसे अमेज़ोनिया भी कहा जाता है, जो जनूबी अमेरिका के 9 ममालिक में फैला हुआ है, बुनियादी तौर पर ब्राजील, बल्कि कोलंबिया, पेरू, वेनेज़ुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गियाना, सूरीनाम और फ्रांसीसी गियाना भी। अमेज़न बरसाती जंगल तकरीबन 6.7 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है, जो कि जनूबी अमेरिका के ज़मीनी रकबे के तकरीबन 40% के बराबर है। ये दुनिया का सबसे बड़ा और हयातियाती तनव्वु वाला जंगल है, जिसमें तकरीबन 16,000 अनवा से ताल्लुक़ रखने वाले 390 बिलियन इनफरादी दरख्त